हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग। आई होप अच्छे होगे, मस्त होगे। और आज मैं आप लोग के सामने रेविंग की वीडियो लेके आई हूँ आज। और आई होप आप लोग को अच्छा लगे, क्योंकि रेविंग की वीडियो आप लोग बहुत बोलते हो रेविंग करने के लिए। तो आज मैं रेविंग की वीडियो लेके आई हूँ आप लोग के लिए, वो भी बेयरफुट रेविंग करूँगी। और होंडाई i20 की रेविंग करने वाली हूँ। अपनी कार की रेविंग तो मैंने बहुत बार कर चुकी हूँ, तो आज होंडाई i20 की रेविंग करूँगी। और काफ़ी दिनों से गाड़ी बंद है, इसलिए मैं सोची चलो एक रेविंग कर देती हूँ। और आप लोग का रेविंग का डिमांड भी रहता है कि रेविंग करके दिखाइए, तो आज मैं होंडाई i20 की रेविंग करने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। तो ये है होंडाई i20, और ये ऑटोमेटिक कार नहीं है, तब भी इसको क्लच लेकर के स्टार्ट किया जाता है कार को। तो अभी मैं आपको रेविंग करने वाली हूँ, रेविंग करके दिखाऊंगी। तो इसको स्टार्ट करने के लिए आपको क्या करना होता है, पहले की लगाना है। देखिए मैं की लगा ली। और इसको स्टार्ट करने के लिए आपको पहले क्लच लेना होगा। क्लच ऐसे प्रेस करना है, तब आपको कार को स्टार्ट करना है, की घुमाना है, तब ये स्टार्ट होगा। और सब गाड़ी में क्या होता है ना, और सब गाड़ी में आपको क्लच लेने की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे फोर्ड वाली गाड़ी मैं चलाती हूँ, उसमें मैं क्लच लेके स्टार्ट नहीं करती हूँ, नॉर्मली स्टार्ट करती हूँ। और इसमें क्या होता है, क्लच ले करके कार को स्टार्ट करना होता है। तो ये थोड़ा डिफरेंट है। तो और आपको रेविंग करते टाइम ध्यान देना है कि हैंड ब्रेक लगा हुआ रहना चाहिए, मीन्स हैंड ब्रेक उठा हुआ होना चाहिए, और न्यूट्रल होना चाहिए गियर। तो अभी मैं रेविंग करने वाली हूँ। बस रेविंग के लिए आपको क्या करना है, लेफ़्ट लेग से कुछ भी नहीं करना है। ये लेफ़्ट लेग है, इसे आपको प्रेस नहीं करना है, क्लच ना ही और ना ही ब्रेक प्रेस करना है, आपको कुछ भी नहीं करना है। बस राइट लेग से एक्सीलेटर को आपको प्रेस करना है। ये देखिए मैं हार्ड ड्राइविंग कर रही हूँ। बस आपको एक्सीलेटर प्रेस करना है।
फ्रेंड्स, तो आप लोग को आई होप रेविंग का साउंड सुनाई दिया होगा, और इस तरह से i20 की रेविंग की साउंड है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को, और शेयर कीजिएगा। थैंक यू, बाय।